तो किसान साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है रवि जोन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे बुजुर्गों और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज आ गए हैं हम सिद्धू डेयरी फार्म पावटी, गढ़मुक्तेश्वर हापुड़ में। तो आओ ये डेयरी फार्म देखते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। हाँ, तो आनंद पाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रवि जोन फार्मिंग लीडर में। आप किसान साथियों को गाय और गाय से जुड़े हुए बिजनेस और मिल्क के बारे में जानकारी दें कि ये जब काम आपने शुरू किया तो आपके दिमाग में क्या आया और कैसे आया, और ये कितने टाइम पहले आपने शुरू किया? मुझे वैसे 3 साल हो गए हैं करते हुए जी। 3 साल पहले सिचुएशन कोई दूसरी थी, आज की टाइम में सिचुएशन दूसरी है जी। उस टाइम अगर देखें तो दूध के रेट भी अच्छे खासे थे जी। आज दूध के रेट भी बहुत नीचे हैं और कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है। अच्छा, जो अब कॉस्टिंग आ रही है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन पहले कॉस्टिंग भी कम थी। हाँ जी। दूसरे जो हमारी गाय की कीमत की बात करें तो उस टाइम में हमारे पास 1-1 लाख रुपए तक की गाय थी जी। आज तो मुझे नहीं लगता कि 1 लाख रुपए की गाय कोई हो। अच्छा, हाँ, क्योंकि गाय का रेट ही बहुत नीचे पहुंच गया। कम हो गया, बहुत ज़्यादा कम हो गया है। तो जैसा कि उस टाइम पे आपने ये जब फार्म शुरू किया था तो आपने कितना पैसा इसमें इन्वेस्ट किया था? करीब 45 लाख रुपए। अच्छा, 45 लाख रुपये। तो इसमें लोन वगैरह कुछ निकाला था या? 20 लाख। अच्छा, 20 लाख का लोन निकाला था। 40 लाख रुपए की जो है आपकी कॉस्टिंग आई। मतलब तो उसमें से इस शेड में कितना इन्वेस्ट हुआ और जानवरों पे कितना इन्वेस्ट हुआ? शेड में लग गए थे लगभग 8 लाख रुपए। अच्छा। और जानवर मान लो आप अप्रोक्स 80,000 रुपये का जानवर था। 25 जानवर परचेज किए थे मैंने। अच्छा, 25 जानवर परचेज किए थे आपने। तो अब जैसे कि आपको इतना टाइम हो गया करते हुए, तो आपको सारी चीज़ों की जानकारी, गाय के बारे में जितनी भी वो हैं सभी जानकारियाँ अच्छी हो गई होंगी। तो आप इनकी फीडिंग के बारे में क्या करते हैं, क्या क्या खिलाते हैं, कैसे क्या देते हैं? बैलेंस फीड खिलाते हैं, साइलेज, भूसा, हरा चारा। तो वो सब अपने फार्म से हो जाता है या नहीं, परचेज करना पड़ता है, खरीदना पड़ता है? हाँ, क्योंकि लगातार रेगुलर अपने से नहीं चल सकता, वो बाहर से भी खरीदना पड़ता है। तो और रातब में क्या करते हैं? बैलेंस फीड अपना तैयार भी करा लेते हैं, बाकी या किसी कंपनी का भी ले लेते हैं। हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। तो जैसे कि एक गाय पे आप खर्चा करते हैं रातब का, फीड का, जो भी है, हरे चारे का, सब कुछ मिला के, तो उसके प्रॉफिट का क्या बैलेंस है? लॉस है असल में। मिल्क प्रोडक्शन के बेस पे तो काम बड़ा मुश्किल है। मैंने सोच थी हमारी ब्रीडिंग करना, लेकिन अब ब्रीडिंग की बात करें तो एक बछिया को तैयार करने में 60,000 का खर्चा आता है और बिकती है 30,000 रुपये की। अच्छा, ये प्रॉफिट है। अच्छा अच्छा। हाँ, अगर मान लिया एक बछिया तैयार कर रहे हैं हम, तो उसमें खर्चा तो 60,000 का आ गया। और जब आज के तारीख में जैसे कि गाय के रेट में गिरावट आ गई है, तो वो अगर हम बेचना चाहें तो वो 30,000 में बिकेगी बस, ज़्यादा। तो वो ब्रीडिंग पर्पज भी जो है फेल हो गया। लेकिन जैसे कि मतलब मिल्क के लिए अगर करें तो उसे कहाँ तक आप मानते हैं? कोई शहर में है तो शायद कामयाब हो जाए, गांव के लेवल पर तो मुझे लगता नहीं। अच्छा अच्छा। अगर गांव शहर में है, अगर मान लिया चारा वगैरह थोड़ा ही महंगा है वहाँ, महंगा भी नहीं है, महंगा है, उनका दूध महंगा बिक जाता है, उनका दूध महंगा बिक जाता है, इसलिए वो तो बच सकते हैं। लेकिन गाँव में अगर आदमी चाहे कि मिल्क जो है प्रोडक्शन करके और वो अगर वो कर ले, बहुत मुश्किल है। तो सर, जैसा कि आप 3 साल से इसे चलाते आ रहे हैं, तो आपने कोई तरीका निकाला है इससे, मतलब नुकसान से बचने का, या आप कुछ अलग हटके कर रहे हैं? तरीका क्या निकालना है, दरअसल में तरीका निकालना तो ये है कि अपनी मार्केटिंग करी जाए जी। लेकिन इतने कम दूध में तो मार्केटिंग करना भी मेरे ख्याल में ट्रांसपोर्टेशन बहुत हो जाएगी, पॉसिबल सा नहीं लगता जी। और अगर ज़्यादा बाय प्रोडक्ट, आप बाय प्रोडक्ट बनाते हैं?
नहीं, मैं मावा या पनीर वगैरह कुछ ऐसा तो नहीं कुछ काम किया आपने? नहीं नहीं नहीं, उसमें भी इसमें क्या हो पाएगा जी। एक डिमांड आई, पता लगा कि मावा की 1 क्विंटल की डिमांड आई तो आज ही आज में कैसे पूरी होगा सर। और फिर हाँ। काउ मिल्क का मावा भी इतना अच्छा नहीं बनता। हाँ, उसका तो बताते हैं कि छेना अच्छा होता है। छेना अच्छा होता है ना, वो मार्केटिंग का कर्म कर रहे हैं। जी। तो मार्केटिंग के लिए पता लगे कि हमारे पास 2 क्विंटल या 1 क्विंटल या 1.5 क्विंटल दूध है, जी। तो अगर बेचने जाएँ उसे बाहर तो उसकी तो कॉस्टिंग ही बहुत ज़्यादा, मतलब ट्रांसपोर्टेशन ही बहुत ज़्यादा हो जाएगी। जी। तो इस वो टाइम भी पॉसिबल महसूस नहीं होता। तो इस टाइम सर अपने पास गाय कितनी है? हमारे पास इस टाइम सभी छोटे बड़े 35 जानवर हैं। अच्छा, 35 जानवर हैं। तो आपने जैसे सीजन आया है भूस का, तो ये भूसा खरीद के आपने डाला है? हाँ, कुछ घर का भी था, कुछ खरीदा हुआ भी है। तो अब जो खरीदा है वो कितने रुपए कुंटल मिल गया आपको? वो मानिए आप लगभग 450 रुपये क्विंटल। अच्छा, और अगर ऑफ सीजन हो जाए तो फिर क्या रेट होता है? इस बार तो 1500 रुपये तक पहुँच गया था। तो मतलब बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएशन है। हाँ, बहुत ज़्यादा। तो कहीं भी ये नज़र नहीं आता कि अगर हम डेयरी करें तो कहीं प्रॉफिट नज़र आता है? ना, मुझे तो नहीं लगता। नहीं लगता इतने दिन। तो मतलब जैसे आप 3 साल से इसे मेंटेन करे हुए हैं, तो किस तरीके से मेंटेन करे हुए हैं? अपने और घर की खेती भी है भाई, उनसे कर रहे हैं और क्या करें। उसमें से इसमें लगा रहे हैं, और कर क्या रहे हैं। क्या करें, और जी। करना तो पड़ेगा ही। अब बंद तो नहीं करेंगे जी। ये तो श्योर है। हाँ, बंद नहीं करेंगे। नहीं, बंद नहीं करेंगे। नहीं, कभी ना कभी। अब देखो, मैं मानता हूँ कि जैसे पहले आपने जब शुरू किया था तो गाय की वैल्यू थी, बहुत ज़्यादा थी। वैसे ज़्यादा वैल्यू थी। अगर कहीं पता लगता था कि गाय वहाँ पे बिक रही है तो कई खरीदार पहुँच जाते थे। जी। आज की तारीख में आप कितनी गाय को कहते हो कि वहाँ बिक रही है, एक भी नहीं आएगा। हाँ, कोई नहीं आया। नहीं, डरा हुआ है आदमी। किसी कारणवश गाय किसी कारणवश दूध नहीं दे पा रही है, असमर्थ है दूध देने में, गाभण नहीं हो पा रही, या एनी वे कोई और प्रॉब्लम होगी उसे, तो वो क्या करे? हाँ, उसे अगर बस थन खराब हो गया, खिलाना ही खिलाना है उसे, तो बस खिलाना ही खिलाना बस खिलाना ही खिलाते रहो। या फिर बहुत से लोग हैं जैसे कि मान लिया खुला छोड़ दिया, बहुत वो नुकसान भी हो रहा बहुत है, बड़ी समस्या है। बहुत नुकसान हो रहा है। 300-400 जानवर हमारे जंगल में घूम रहे हैं। अभी 2-4 तो इधर आपको दिखाई देंगे होंगे आपको घूमते हाँ, हुए। अगर रास्ते में आते हुए हमने देखे हैं, तो वो जो आवारा पशु हैं उनके लिए भी कहीं ना कहीं हम ही जिम्मेवार हैं। क्या बता पाऊंगा इस मामले में। देखो, मुझे तो सरकार जिम्मेवार लगती है इसमें। सरकार नहीं, सरकार का काम तो है ही है, बस तो लेकिन सरकार ने तो जो किया है वो तो सब कुछ है ही है, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा नहीं है कि हम भी कुछ इसके जिम्मेवार हैं? नहीं, मुझे तो ऐसा नहीं लगता। हम कैसे जिम्मेवार हैं? हम उसे तैयारी तो कर सकते हैं, तैयार करने के बाद अब हम क्या करें? निष्प्रयोज है तो क्या करेंगे हम उसका? उसे छोड़ेंगे ही। हमारे यहाँ पे एक बूढ़े पिताजी को रोटी देने को तैयार नहीं है आदमी। बात कर रहे हैं आप, कितने परिवार दिखा दूंगा आपको मैं जो बुजुर्गों को ये परेशान है सोच के कि मरता भी नहीं है ये। आप बात कर रहे हैं एक जानवर की, और वो भी जो निष्प्रयोज हो गया, हाँ, जो किसी काम का नहीं जो है। किसी काम का नहीं है। चलो गाय के लिए मान लो, उनका जो बछड़े हैं उनका क्या करूँ? अभी गांव में तो इतनी ज्यादा वो नहीं है कि जो पिताजी को रोटी देने के बारे में ना सोचा जाए। ये शहरों में तो है कि आदमी। चलिए आप शहरों की बात करिए, हाँ। शहरों से तो गांव की तरफ को आएगा। बिल्कुल, और कुछ मैंने परिवार घरों गाँव में भी देखे हैं ऐसे, हाँ। जहाँ पे बुजुर्गों को भी मतलब इस बात से रहते हैं कि यार ये तो बूढ़े हो गए, अब क्या हो। हाँ, तो फिर जानवर की तो तो कोई जानवर की क्या वैल्यू? जानवर की तो कोई वैल्यू ही नहीं रही। ये तो बिल्कुल समझ नहीं आई बात ये। तो सर, अब इस टाइम अपने डेयरी फार्म में कितना दूध का प्रोडक्शन है? अभी 150 लीटर। तो इसे आप कहाँ सेल कर रहे हैं? क्या प्रोसीजर है आपका? कहाँ दे रहे हैं? हमारा अपना दूध का काम है, फैक्ट्री जाता है पारस डेयरी। अच्छा, पारस फैक्ट्री जाता है, तो वहाँ आप ये दूध खुद भेज रहे हैं वहीं उनकी डेयरी में? हाँ। अच्छा, तो आप जो दूध के रेट हैं वो क्या मिल रहे हैं वहाँ से? अभी जो यहाँ के रेट माने, हमारी जो फैट एवरेज है वो 4.0 है, जी। तो अप्रोक्स 29 अच्छा, 29 के पर रेट से लीटर, आपका हाँ, दूध पर लीटर से आपका दूध वहाँ पारस में जा रहा है। तो सर, जैसे कि आपने ये सारी जानकारी मुझे दी और सब कुछ बताया, गाय, ये गौ माता और जो है चारा, डेयरी, सब के बारे में आपने बताया, तो ऐसे ही आप किसान भाइयों को इस बारे में क्या कहना चाहेंगे जो किसान भाई डेयरी फार्म करना चाहते हैं या करने की सोच रहे हैं या यूट्यूब पे सर्च कर रहे हैं? देखो, मैं तो यही कहूँगा कि विवेक तो उनका अपना है जी। हो सकता है कि मैं कहीं गलती खा रहा हूँ, हाँ, कहीं कमी हो। कहीं कमी हो, मैं ये तो नहीं कह सकता कि कोई भी ना करे।
जी। लेकिन मैं तो फिर भी यही कहना चाहूँगा कि जो भी करे पहले पूरी होमवर्क करे उस पर, जी। बहकावे, मेरा कहना कहीं कि बहकावे में ना आए किसी के, हाँ, है ना। तो मेरा मानना तो या ये है कि सरकार की सब्सिडी के लालच में ना आए। देखो, कई जहाँ बार तक सरकार की सब्सिडी के लालच में भी आते हैं लोग। जहाँ तक मेरा मानना है, जो मेरा एक्सपीरियंस है जी। कि जो भी काम सब्सिडी पे होगा वो 99% लॉस का होगा। ये मेरा मानना है। जो जिस काम में भी सरकार सब्सिडी देगी, हाँ, वो 99% लॉस का होगा। वो 99% है, ये 100% तो कुछ भी नहीं है। जी जी। 99% लॉस का होगा। हाँ। क्यों सब्सिडी दे रही है गवर्नमेंट उसके ऊपर? वो चाहती है कि कोई काम को इसे करे, थोड़ा लालच दो सब्सिडी का। तो शायद मेरा तो मानना यही है जी। मैं ये तो नहीं कहता कि ऐसा ही होगा, पर मेरा मानना तो यही है कि कि जो सब्सिडी का काम होगा वो 99% लॉस के तो इस आपकी बात से किसान भाई क्या समझें, या क्लियर जो है आप दो शब्दों में या 2 लाइनों में एक थॉट के तरीके से किसानों को क्या कहना चाहेंगे? देखो, मैं तो यही कहना हूँ कि फिलहाल क्या है, जो कंडीशंस हैं जी, अगर हम अब से कुछ दिन पहली बात करें जी, 3-4 साल 5 साल पहली 4-5 साल पहली बात करें जी, तो दूध के रेट थोड़े अच्छे थे। अगर जानवर की कीमत ज़्यादा भी थी तो वो मेंटेन हो जाती थी, क्योंकि बिक तो जाता था कम से कम जी। आज की तारीख में तो अगर किसी कारण बस कोई दिक्कत हो जाए तो वो बिकेगा भी नहीं जी। अब खिलाते रहो तो सीधा सीधा लॉस ही। यार जहाँ तक मुझे लगता है, अगर एक फार्मिंग करता है कोई, उसके 10% जानवर खराब स्थिति में रहना, तो अगर वो 10% पे मेंटेन किए हुए है जी, मान ली किसी के पास 50 जानवर हैं और वो 5 जानवर उसके पास मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि मतलब सही नहीं है, या थन खराब हो गया, या वो गाभन नहीं हो पा रहे, रिपीट ब्रीडिंग में है, ज़्यादा गाभन नहीं हो रहे, या दूध नहीं दे पा रहे हैं, अगर कोई 10% पे भी मेंटेन किए हुए है तो बहुत बड़ी, मैं तो इसे मानूंगा कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया हुआ है। अच्छा। लेकिन फिर भी अगर 10% की भी हम बात करें तो वो लॉस तो है। यानी 10% का मतलब ये है कि वो 30% की, मतलब जो अगले 20% की कमाई है वो उसे ख़त्म कर रहे हैं। अच्छा। 10% जानवर, 20% और जानवरों की कमाई को खत्म कर रहे हैं, यानी वो लॉस वाला काम है। तो मेरा मानना तो यही है कि देखो, फिलहाल की कंडीशन है तो जिधर को देखेंगे तो लॉस ही लॉस है, ना करें तो बेहतर है, वैसा उनका अपना विवेक है। मैं क्या कहूँ इसके ऊपर। तो आनंद पाल जी, ये जानकारी किसान भाइयों को देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, तो किसान साथियों, आपने सर का एक्सपीरियंस समझा और देखा, और ये एक्सपीरियंस आपको अगर पसंद आया हो या ये वीडियो मेरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जॉन फार्मिंग लीडर से। बातें किसान की, बातें किसान की, अपनी ही धुन।